got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. 3 old thoughts, new guap, word that thing. Bitches on my line, and you know they come हाँ तभी आ गई। हाँ बोल अबे कितना हो गया? बंदे उस जीप में बंदे मार रहा चूत मारी का 1 FPS हो गया खत्म सबका बने चल हो गया लेते क्यों भाई एक साथ 11 ले लो भाई Watch out! एक्सपेंड पीछे देख कोई पीछे देख ले ये कहाँ Enemies बचा ahead. फिर इसको पीछे से पड़ेगा भाई फिर और को भेज दे किसी और को ये बग्गी किसका है ओपन में क्यों रखा हुआ है पता नहीं किसका है बट ओपन में हट जाना चुकी है किधर स्कोप तो है ही नहीं मेरे पे बैठा रहता हूँ मैं फालतू खनों को कॉम वाला को दे रहा है ए रहते जल्दी एक्सपेंड जल्दी आ रहा कुछ नहीं करेगा हेलमेट फोड़ दिया बस मैं तो भीग देख ही नहीं रहा सब साइड को ओपन में किल मिलेगा ठीक है ना पुश आ रहा है भाई किल एक नॉक नहीं ऑलरेडी नहीं किल चोरी हुआ अरे मेरा 1 HP कर दिया हील करने अरे मैं थोड़ा लूटू क्या इनको तुम हाँ स्मोक कर देते हैं यार लव यू टू Enemies ahead! Marked a location. ओके ठीक है चले जाएंगे भाई मेरे एक किल चोरी हो गया पता है लास्ट में बग्गी से कौन उतारा बहुत अच्छा हुआ बग्गी से रेंज में तो मैंने 2 रो को मार दिया ब्रो पर एक ही मिला किल तुम्हारा तो वो देखा मैं क्या बोलते हैं उसको क्लिप पर स्प्रे अच्छा देते अबे कार स्प्रे में एक को गिरा है ना और एक दोनों ही कार स्प्रे में गिरा है अच्छा है बे इसका भी अच्छा Marked a location. डीपी वाला कौन है फोड़ो जाओ किधर अरे कौन कोई साइनस है ए साइनस है बच्चा 6x दे 6x देना 3x दो ओ मां ए 3 इधर तो ले ले डीपी चला अच्छी भाई अरे कौन 3x अच्छा है भाई डीपी चला अच्छी भाई 3x अच्छा गाड़ी किधर है गाड़ी मैंने फोड़ने वाला गाड़ी किधर है मेरे को मार कौन चलाता है ऐसा Marked a location. 6x स्ट्राइकर हां 3x को पार भी भाई तू स्प्रे है तू तो सही तो M4 है तो 3x को चला डीपी था गाड़ी ना भाई गाड़ी यूए आलादा হয় অনেক আলাদা Marked a vehicle. ए गाड़ी Watch out! क्या किधर हेड का है ब्रो Watch out! ये देख ले रिच पे किसी को हेडशॉट पड़ा था अरे मदर तो कौन है बे तू पीछे आजा अबे गाड़ी पीछे ना नॉक उधर कहां वहां इधर Watch out! दोनों ही नॉक हो रहा पीछे मार हां वो ना ब्रो उसको तो बहुत पड़ा था
एक कौन भाई ये Watch लोग out! कितना क्यों एक्सपोज मार होके रहे खेल रहे हैं बे। अब आ जाओ मादर चोद पीछे डीपी मार रहे मैंने बहुत गलत मारा था वो। ये वाला क्लियर है, ये अरे वाला थोड़ा क्लियर है। 7 आमो चाहिए, थोड़ा 7 आमो चाहिए ऐसे क्या। मुझे 5 एमओ चाहिए। आई नीड 556। मेरे पास आ जाओ। देखा? हाँ ब्रो बहुत है मेरे पास 140 फर्स्ट 45। मैंने अरे M4 के भाई लिए ढूंढ रहा था, मिला ही नहीं। मैं Marked तो a थोड़ा location. ए सत्तो मैंने ओ उसको चुलुलुर कोचे डीपी क्लटा सत्तो बाड़ा। वो सही मारा था भाई उसको, मारो भाई। नाप भी कर दिया था मैंने। ए हट तो इसकी मां की छू। ये हट M4 जा हट जा। बहुत स्प्रे दे कहां रहा पे है, मारा? अभी स्प्रे देता हूँ उसको। देखने दो। हो गया भाई तेरा स्प्रे। तेरी माँ क्या हेडशॉट दिया भाई। Watch out! आने दे आने दे। वे। मेरे एंगल में अरे मेरे एंगल में नहीं है, अरे नीचे से स्पॉट। क्या रिज है उसको। वाह ब्रो। अरे हेलमेट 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 निकल गया उसका। हवा में गया उसका हेलमेट तो। काफी गुल्डू दिख रहा है उसका। अरे ठीक है। Watch out! अरे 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 नहीं अरे नहीं Zone ब्रो गया। बहुत रेड है। इनको वाला इनको side बैकस्टेप करेंगे। ब्रो आई नीड अरे रे नहीं मेरे को तो 7 आना चाहिए था। अरे मैं भी आ रहा हूँ रुको। मैं जा रहा हूँ, अकेले जा रहा हूँ मैं। नहीं मार रहा है इसको, कवर दे थोड़ा सा। क्या तुम? उसका पड़ा बहुत पीक दे रहे। एक नाक आ रहा मैं आ रहा। जाना है क्या। मैं भी मैं आ गया मैं आ गया। हाँ अरे मैं नॉक ब्रो नहीं नहीं ब्रो होऊंगा। मैं जा सकता हूँ क्योंकि उधर नाक है। कौन मार रहा था एक बंदा। तुम दोनों बंदे उसमें आ जाओ। अरे काउंट सुन साइको सुन, मैं निकलूंगा जब तू मेरे को एडीएस देगा, जब मैं निकलूंगा तब तू मेरे को एडीएस देगा। गाड़ी आया मेरे पे। नहीं दे पाएंगे। भाग रहे हैं लोग। अरे इधर देख यूएस जा रहे हैं हो गया। ब्रो। बहुत दिया भाई। तुम लोगों पे पुश आया। Marked a location. हम तो रेडी है ब्रो दुआ पे निकल गया। उसके सर पे तो दुआ ही है। गलत बचा ब्रो। ऊपर वाला स्क्वाड हाउस। कर ले रहा। अरे इसके बीच में है डब्बे। उतर जा Watch अरे out! गाड़ी तो सेफ कर लो तुम लोग, बाहर क्यों रखते हो। हाँ सेफ ही है Marked a मेरा। बहुत location. टक टक कर रहे Watch हैं। out! इधर बंदे हैं, टक कर रहे हैं। Watch out! तब तो था, पहले तो था, अभी पता नहीं। कैंप कर रहे हैं। मैं बोल रहा हूँ कैंप कर रहे हो। बाद में जाता हूँ। हाँ ओके देन ऊपर रिज में बंदा आई है। विल डू दैट। स्मोक करना। चार है कर लेते। हाँ स्मोक हाथ में लेके ना वो। ओए सुन ना, मैं स्मोक करके एक क्रेट लूट। अरे गाड़ी ओपन में। अरे कहाँ Watch out! ये दिख जा ब्रो एक बार। Watch out! मार। अरे ना एक गोली। भाग गया। एक गोली। एक गोली मारा, नॉक नहीं हुआ। तो ब्रो सॉरी। दो गोली हाँ इस पे जोन इस पे Watch out! है उस पे। चलेगा। आई एम गोइंग। आ जा कौन कवर दे सकेगा मेरे को। अरे गाड़ी ले और बाहर बच्ची होती है। मैं जा रहा हूँ। मैं भी जा रहा हूँ। मैं भी जा रहा हूँ। क्लियर है। हाँ जब जल्दी आओ। कोई नहीं है। Watch out! Watch out! भाई मादर Watch out! सही बचा। रुक जा कर रही कर। अरे जल्दी आना तू, उधर क्या कर रहा है साइको, जल्दी आ। ठीक है नॉक मत हो अभी, उधर बैठ के। Marked a location. बहुत प्यारा जगह है, देखना पड़ेगा। रुक जा। ओपन में बाकी के पीछे डब्बे के पीछे मार। भाई क्या स्प्रे दिया बे डीपी का।
पीछे से देख, पीछे से मार पड़ा है। हाँ मार सब मारा मेरे को मार रहे। हीलिंग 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 आई एम हीलिंग। आजा आजा। हाँ चल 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 जाना। आई विल ट्राई। ये ऊपर से मार ही रहा है। बहुत अच्छे से गाड़ी लगाया मैंने, आ जाओ यार। Watch out! इधर इधर नाक नाक ओपन Mark the location. ओपन में ब्रो इधर इधर Watch out! नहीं बॉक्स Watch out! गाड़ी फोड़ रहा हूँ साइको। Watch out! पत्थर के पीछे सिर नाक। बग्गी फोड़ने दे, सेट जा साइको। इधर Watch इधर out! इधर Watch out! हाँ ठीक है मिला एक। इधर से वैन का एमो ले सकते हो। Watch out! Watch out! ठीक है। नीचे वाला बंदा को मैं देख रहा। नीचे वाला मैं भी देख रहा हूँ। वार भी नहीं आ रहा। निकालने दे उसका, गाड़ी भी फोड़ दिया मैंने ऑलमोस्ट। अरे नहीं ब्रो मेरे कौन सा स्मोक? नॉक एक और Watch out! इधर से Mark the स्मोक। location. दे दे किल मेरा। Attack the mark. ऑल डेड। बस नहीं और है क्या? उधर ही ऑल डेड। नाइस। राइट में, लेफ्ट में बंदा है, लेफ्ट में राइट में सीधा बंदा है। पीछे ऑलरेडी हो गया। हमको इधर। स्मोक करके जोन जाना है। Mark the location. मार पे दे बंदे। Watch जोन जाना है out! ना? नहीं ऊपर ऑलरेडी। गोइंग कवर नेडिंग। तुम ना गाड़ी Watch बचा, out! गाड़ी से बचाया हुआ नहीं है। Watch out! मुझे हील कर रहा है। एक सेकंड आराम से हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। अरे उधर नाक ब्रो उधर ओपी। नाक चले सकते हैं। सोन साइको आमी ढूक बा कवर दी। तुम लोग ही कुछ करना पड़ेगा ब्रो मेरे से नहीं। अरे ये भी Smoke करते हो आया, फिर। चला कुछ भी करो। और एक बार नाक आजा। ब्रो पुश कर लो मार। मैं जा रहा हूँ उसको। एक सेकंड। ऑल डेड मार। किल ही नहीं मिला भाई मेरे को। कुत्ता बना दिया रे एलबीटी को। ई कौन? Stay away.